इंडियन फैंस को वर्ल्ड कप में मिला उनका स्वीट स्पॉट। टीम इंडिया ने जीत के साथ किया मिशन वर्ल्ड कप स्टार्ट, और जब बना जश्न का माहौल तो रील्स मीम्स में कोई कमी कैसे रहती। इस मेगा मैच से जुड़ी सोशल मीडिया की हर रील की फील को आप तक लेकर आए हैं इन व्हाट्स ट्रेंडिंग। आज के मीम फेस्ट में देखिए ट्वीट्स मीम्स ने कैसे बयां की इंडिया के रन चेस की कहानी, और सुनिए केएल राहुल की जुबानी ड्रेसिंग रूम के इनसाइड स्कूप। लेकिन मैच का मोस्ट लाइकेबल मोमेंट रहा कोहली का ये कैच, और रन मशीन स्टीव स्मिथ को रोकने वाली सर जडेजा की वो मैजिक स्पेल सबसे ज्यादा शेयर की गई। केएल कोहली की पार्टनरशिप ने दिया पूरे इंडिया को वीकेंड का फुल डोज। लेकिन इस पार्टनरशिप के पहले ड्रेसिंग रूम में क्या माहौल था, केएल राहुल की क्या वाइब थी, प्लेयर ऑफ द मैच केएल राहुल ने बताया। There's quite honestly not a lot of conversation. I was just trying to catch my breath because I just had a shower and I thought I'll get a good half an hour, an hour's break to put my feet up and just rest up. But I was out there in no time, so it was a bit of a rush. So I was just trying to get my breath back. सोशल मीडिया पर वायरल हो रही चेन्नई के थलाईवाई यानी धोनी की बाइक राइड अगर मिस हो गई हो तो व्हाट्स ट्रेंडिंग है ना। गुना लगान देना पड़ेगा। What? Is this the lagoon? Lagan, yeah. Lagan, yeah, no. I get tagged on it daily. 3 guna lagan. Tega prega. Was that it? Was that it? अब जानते हैं कि नीदरलैंड के कैंप में क्या हो रहा है। Spin! Now we kick. So next round. We got promo. We got Mario Kart, which we got from Vicky's got it. So you can just share as a little. Can you share like this? Yeah. There's a cricket one. Is the cricket one? It's coming out. Any good? I don't know. Truck simulator. You drive a truck. Small things, huh? Oh wow. Okay. Oh, that look good. Ooh. I've got the. Just someone call the police. I've got the Nintendo 64 back. So you remember Super Mario? You can play that. Alice. Pokemon Snap, Pokemon Stadium, Mario Tennis from the 64, Mario Golf from the 64. Hey! This is all like portable, and then you can plug it in and play. Yeah. So it's a Game Boy. And TV. When does this come out? Years ago. इनका तो चिल मोड ऑन लग रहा है, लेकिन इस टीम के खिलाफ चिल तो बिल्कुल नहीं रहा जा सकता। याद है ना पाकिस्तान के खिलाफ क्या किया था नीदरलैंड ने। हम तो तैयार हैं स्टार स्पोर्ट्स पर हर मैच के क्रेज की कवरेज लेकर। आपका क्या प्लान है? जुड़े रहिए हमारे साथ। 12:30 बजे होगी मैच की लाइव स्ट्रीमिंग। तब तक गुड बाय फ्रॉम व्हाट्स ट्रेंडिंग।